वाह, आपने मुझे इस खरबूजे के बारे में कमेंट कर ही दिया, क्योंकि मैं सोच ही रहा था। और एक बात गाइस, मैं जिस वीडियो में बोलता हूँ लाइक करना, उस वीडियो में आप बहुत लाइक करते हो, लेकिन मैं जिस वीडियो में लाइक के बारे में कुछ नहीं बोलता हूँ उसमें आप लाइक करते ही नहीं हो। तो अब आप बताओ ऐसा क्यों करते हो? मुझे हर एक वीडियो में लाइक के बारे में बोलना अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि मैं आपको खाली लाइक के बारे में बोल बोल के बोर नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन आप मुझे लाइक के बारे में बोलवा ही देते हो, क्योंकि कल की वीडियो में आपने फिर से बहुत कम लाइक किया। आपको मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ लाइक करना ही है तो करना ही है, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ आपको अगर वीडियो पसंद भी आता है तो भी आप लाइक नहीं करते हो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो प्लीज ऐसा मत करो मेरे